कल मैंने इस वीडियो में बताया है कि पीएनजी आइकन्स को कैसे डाउनलोड करें, पर साउंड इफेक्ट के बिना पीएनजी आइकन वैसे हैं जैसे समोसे के बिना चटनी। मुझे इसके लिए सही एग्जांपल नहीं मिल रहा था, पर आप समझ रहे हो ना। तो चलो बताता हूँ कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करने हैं, लाइक पॉप अप, वूश, एरर। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूंगा। इसके लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यार मैंने आपके लिए जिप फॉर्मेट में सारे साउंड इफेक्ट ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। तो साउंड इफेक्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जाके डाउनलोड कर लीजिए। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर